everyone, this is Neha Malik and you are watching me here on English with Neha Malik YouTube channel. I hope I'm visible, audible to each and every one of you. Let me meet all my students. Okay, Dipanshu is here. Good evening, Dipanshu. How are you? Sandhya is here. Good evening, Sandhya. Who else is here? Ranjit, hi. Happy evening. Rimpa, good evening. Aryam Gupta is here. Rohit Surya is here. Hi, Rohit. How are you? Okay, Shagupta, good evening. Ranjit, hi. Hello, everyone. Keep sharing the video. The more you share, it shows the more you care for your co-aspirants. So, quickly share the video. 7th April 2022 is day today. What we have special, we have been running 401 synonym series and that is soon about to finish. Okay, so you need not worry for anything. This series also will finish like other series. जैसे हमने बाकी series को खत्म कर लिया, idioms हमने कर लिए पूरे. Okay, उसके साथ साथ हमने grammar 180 grammar को पूरा finish कर लिया. तो जल्दी ही ये synonym वाली series भी खत्म होने वाली है. Okay, how many questions we have today? 25 synonyms. Are you all set? Ready to fire? Ready to rock? You are eating? Shall we start? Just show the thumbs up sign, fire emoji. Okay, ready? So let's start now. All the best, everyone. Here is the first question on your screen. Your time starts now. Baffle. Ayush with option C. Sai Harinath with option C. Shagupta, Ayush, Rohit, Shagupta, Sai Harinath. Okay, Aryam, Rimpa, Ranjit. I can see many people opting for C and C is absolutely correct. Baffled. So many times we have discussed perplexed, baffled, bewildered, shocked. They all are related to confused or surprised or shocked. Okay? If anybody still wants to have some mnemonic, so here it is the mnemonic buffer. Okay, in our streaming, YouTube stream में कई बार buffer होता है, तो आप लोग को लगता है कि यार मैम के साइड से buffer है, या मैम के साइड से नेट गड़बड़ है, या हमारा ही नेट गड़बड़ है. So whenever there is buffering in our live session, you people get confused whether this buffering from ma'am internet or from our side. So baffle, that's how you can relate to buffering, buffer, you people get confused. Tease, tempt, seemingly, we all have discussed earlier. Ye sare options wahi hain jo pehle kahi questions reh chuke hain. Chaliye, tempt, tempt aap samajhte honge, temptation. Temptation, kisi ko aakarshit karna. You attract, theek hai, that is what tempt. Bargain. Shagupta with option D, Sai with option D, Ayush with option D, Aryam with option D, Ashwani, Ayush, Sai, Shagupta, okay, Rupinder Sandhu, Banti Sharma with option D, Banti is also here. Okay, I can see many people opting for D, Raghvendra Pratap Singh with option D, and D is absolutely correct. Intrude, we are familiar with this word, intruder, a person who forcefully enters some building, that is intruder, ghuspetia. Okay, and that is verb, that is noun. Okay, for the person, and that is the process verb. Deal, how can you remember this word? I think everybody knows this. This is very easy. Okay, whenever we go to some market, okay, then we bar bar we think that okay, somehow we get the profit out of this deal. Okay, कोई आप market में गए, बाजार में गए, ठीक है, shopping करने कहीं गए, तो जहां वो sales person होता है, shopkeeper जो होता है, आप उससे बार बार ये चाहते हो कि यार आपको मुनाफा हो जाए, और वो ये चाहता है बार बार कि वो कुछ gain कर ले, वो कुछ मुनाफा कमा ले. So when you बार बार gain करने की सोचते हो, that's how you can remember, bargain, deal karna. Attract,
कौन? ओके अश्वनी, फिर से वो शुरू हो गए। आशीष नौटियाल, गुड इवनिंग। नहीं नहीं यार, बार्गेन तो कोई भी कर सकता है, इसमें गांव वाली महिलाओं का तो कोई लेना देना नहीं है, हम भी करते हैं बार्गेन। ऐसा कुछ नहीं है, मेरे को लगता है कि हर हर लड़की का या हर विमेन का जन्मसिद्ध अधिकार है बार्गेन करना। तो ओके, आशु विद ऑप्शन डी, दीपांशु विद ऑप्शन डी, साई विद ऑप्शन डी, अश्विनी विद ऑप्शन डी। ओके, आई कैन सी मेनी पीपल ऑप्टिंग फॉर डी, शेल वी लॉक डी देन? राधिका विद ऑप्शन डी, एंड दैट इज एब्सोल्युटली करेक्ट। अट्रैक्ट, एंटाइस, टेम्प्ट, दे ऑल आर सेम। क्रूक्ड, इफ यू रिमेम्बर आई टोल्ड यू, क्रूक्ड समथिंग दैट इज डिसऑनेस्ट, एनी पर्सन हु इज क्रूक डिसऑनेस्ट। ओके, समथिंग दैट इज नॉट स्ट्रेट। ओके, सो आंसर इज डी। लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, डेलिब्रेट। गुड इवनिंग आशु माथुर, हाउ आर यू? बार बार क्यों? ओके, साई विद ऑप्शन बी, रोहित विद ऑप्शन बी, आयुष विद ऑप्शन बी, राधिका, रोहित, रिम्पा, रघवेंद्र, आयुष मिश्रा, बंटी। आई कैन सी मेनी पीपल ऑप्टिंग फॉर बी, आर यू श्योर? दीपांशु, बी फॉर बंटी। ओके, साई, आशीष नौटियाल, आई कैन सी मेनी पीपल ऑप्टिंग फॉर बी, एंड बी इज एब्सोल्युटली करेक्ट। डेलिब्रेट मीन्स जानबूझकर। ओके, और यू कैन से इंटेंशनली। ओके, बार बार और डेली बार, डेली बार, यू अंडरस्टैंड? लाइक पीपल प्लान व्हेन दे गो टू डेलीज बार, वो दिल्ली के बार में कब जाएंगे, ठीक है? मैनी पीपल प्लान, बट गोवा का प्लान और दिल्ली में बार जाने वाला प्लान कामयाब नहीं हो पाता है, ठीक है? सो समथिंग दैट इज प्लान, डेलीब्रेट, डेली बार बार। राधिका, गुड इवनिंग। यू विल बी सरप्राइज टू नो, मैंने एक लंबी सी लिस्ट बनाई हुई है कि मैं कहाँ कहाँ घूमूंगी और कितनी सारी मूवीज देखूंगी जब तुम लोगों का पेपर स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है? लाइक 15 और 16 के बाद से, ठीक है, मैं शुरू कर दूंगी अपने सारे जो मैंने प्लान्स बना रखे हैं। बस मैं ये चाह रही थी कि कुछ दिन निकल जाए, पता लग जाए कि हाँ बच्चों का पेपर कैसा जा रहा है, इंग्लिश का सेक्शन कैसा आ रहा है। मुझे उम्मीद है इंग्लिश का पोर्शन इजी आएगा। हर वो इंसान जो मेहनत करता है उसको पेपर इजी लगता है, और जो मेहनत नहीं करता, कामचोर होता है, ठीक है, उसको पेपर बहुत टफ लगता है। मेरा तो यही मानना है। हाँ, थोड़ा बहुत हो सकता है कि आप ऐसे बोल सकते हो कि मैम जीएस हार्ड थी, मैम मैथ्स की कैलकुलेशंस बहुत टफ थी, पर यार जो बच्चा ये बोल दे मैम पेपर तो बहुत भारी था, ठीक है, बंटी ये बोल दे कि मैम मेरे को तो प्रेशर ही बन गया पेपर देख के, तो इसका मतलब आप में खोट है। इतना टफ पेपर नहीं बना सकता एसएससी कि बंटी हावड़ा स्टेशन पे टॉयलेट ढूंढे। ओके, सो फेयर बताइए भाई, मूवी ही नहीं बची देखने के लिए? अरे बाप रे, फेयर। देखिए भाई, फेयर का यहां पर आंसर है, जो आप सब आंसर कर रहे हैं, कुछ बच्चे बी आंसर कर रहे हैं, कुछ बच्चे प्रोग्रेस आंसर कर रहे हैं। नहीं, राधिका, आई एम वेटिंग फॉर 15 और 16 अप्रैल ओनली। और शगुफ्ता मूवीज ही नहीं देखती? क्या बात है यार, बताओ, शगुफ्ता को चॉकलेट्स पसंद नहीं, शगुफ्ता मूवीज नहीं देखती? देखिए भाई, समझिए, इस फेयर का मतलब क्या है, द मीनिंग ऑफ दिस फेयर। वन इज समबडी हु इज अनबायस्ड, समबडी हु इज फेयर इनफ, अनबायस्ड, हु डजंट टेक साइड्स, जो पक्षपात नहीं करता। अनदर मीनिंग ऑफ दिस फेयर, दैट ट्रेड फेयर, दैट एग्जीबिशन, ओके, दैट लार्ज एग्जीबिशन,
That is also fear. So one meaning, another meaning. Now this one is ticket fear. It means ticket price. Okay. Another meaning is to become successful. To become successful. So here, this option is close progress to go successful. Answer is E. Canny, crafty, simple-minded, all we have discussed in 401 earlier. हाँ वो मेला ही तो बताया है ट्रेड फेयर एग्जीबिशन क्या है मेला ही तो है आर्यम एम्बलम ये सारे क्वेश्चंस एसएससी में 2021 वर्ष में पूछे गए हैं आयुष विल ऑप्शन सी रंजीत इज नॉट रिस्पॉन्डिंग रंजीत इज देयर रिम्पा इज देयर साई इज देयर अश्विनी इज देयर ओके Ashu Mathur is there. Shivani Yadav, good evening. How are you? Okay, Rohit, I can see many people opting for C and C is absolutely correct. Well done. Okay, this is national emblem or national symbol. Simple, gloomy, sad. Symbol is the answer. Disappointed when you are not satisfied with the result, with the outcome. Disappointed. Announce. घोषणा करना कार्नेज रंजीत योर कॉमेंट इज विजिबल बट नॉट लाइक ऑफन दे आर ऑफन ऑन विजिबल नो वरीज शिवानी आई एम ऑल्सो ओके इफ यू पीपल आर ओके देन आई एम ओके सिंपल एज दैट तुम लोग बस जल्दी जल्दी से पेपर अच्छा करके आओ फिर मेरे को घूमने जाना है ओके साइन विद ऑप्शन डी बहुत पक गई हूँ यार मैं एक डेढ़ महीने से पता नहीं यार ऐसा लग रहा है कि मैंने घर के बाहर की दुनिया ही नहीं देखी दीपांशु विद ऑप्शन डी साइंस ऑप्शन डी राधिका विद ऑप्शन डी ओके शिवानी राधिका आशीष बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं मैं भी चलूंगा घूमने सब चलो मैं तो कहती हूँ सब चलो घूमने ठीक है एवरीबडी ऑप्टिंग डी एंड डी इज एब्सोल्युटली करेक्ट लेट मी शो द आंसर एंड हाउ कैन यू रिमेंबर कार If a car coming in rage, what is the meaning of rage? Anger, gussa. कोई एक कार है एकदम भड़की हुई आ रही है ठीक है मतलब बहुत rash तरीके से carelessly, recklessly coming. So that car in which Salman Khan is driving, Salman Khan is coming with anger after breakup with Aishwarya Rai, and then he did what? Slaughter, carnage. हत्याकांड मैसेकर आंसर इज डी ओके शगुप्ता आंसर इज डी बर्डनसम जो बोझ लगे ऑसम यू नो यू ऑल आर ऑसम ऑसम चलिए भी बेटर राजगीर कहां पे है यार सुना सुना लग रहा है रोहित विद ऑप्शन सी राधिका विद ऑप्शन सी आर्यन विद ऑप्शन सी केक का बैटर ओके आशु विद ऑप्शन सी रोहित विद ऑप्शन सी अश्वनी आई कैन सी मेनी पीपल रुपिंदर संधु साई हरिनाथ रिम्पा इज नॉट रिस्पॉन्डिंग ओके मेनी पीपल रंजीत विद ऑप्शन सी एंड सी इज एब्सोल्युटली करेक्ट वन मीनिंग इज What Shagufta has said. Okay, this is what? Ghol. In Hindi, we call it Mishran. Ya Ghol. In English, we call it batter. And batter is mixture of, it is mixture of flow. We pronounce it flow. One floor, This is floor, Farsh. Everybody knows this meaning. Okay? F-L-O-U-R. F-L-O-U-R. That also pronounces in the same way as we pronounce floor. Okay? And this word, we pronounce flower.
Okay, this floor, this is also floor, but the spelling is different. Here, floor means आटा, आटे का घोल, आटे का मिक्सचर. One meaning is this. एक तो बेटर का मीनिंग क्या हो गया? आटे का मिक्सचर, आटे का घोल. ओके, अनदर इज वर्ब. एंड हियर वी आर टॉकिंग अबाउट वर्ब. जब आप इस बैटर को क्या करते हैं? फेंटते हैं. ठीक है, आपने देखा होगा मम्मी को, बड़ी बहन को, या खुद को भी आप पे आता होगा खाना बनाना. ठीक है, चीला बना रहे हैं, पकोड़े बना रहे हैं. ठीक है, तो पहले एक घोल तैयार किया जाता है, तो फिर आप उसको फेंटते भी हो. तो ये क्या है, इसे क्या बोलते हैं? आपको पता है इसको क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं विप. ठीक है, तो भाई एक मतलब हो गया पीटना और एक मतलब हो गया आटे का घोल. इंग्लिश नेम ऑफ रोटी इज टॉर्टिला. टॉर्टिला. रोहित विद ऑप्शन ए, राधिका विद ऑप्शन डी, आशीष विद ऑप्शन डी, रंजीत, आयुष मिश्रा, अश्वनी, राधिका. ओके, आशु माथुर विद ऑप्शन डी, साई, रिम्पा. ओके, ट्रैंक्विल. आंसर इज नोटिसेबल नो, रिलीजियस नो, ब्राइट नो, सोबर. ओके, ट्रैंक्विल मीन्स पीसफुल, पीसफुल, शांत. हाउ कैन यू रिमेंबर दिस वर्ड? ओके, फॉर एग्जाम्पल, दिस स्मॉल गर्ल इज टू अफ्रेड ऑफ ट्रेन वॉइस. ओके, कोई ट्रेन जा रही है एंड दिस गर्ल इज अफ्रेड ऑफ ट्रेन वॉइस. नाउ नाउ द मदर इज ट्राइंग टू काम हर. बेटा ट्रेन गई, ट्रेन गई, अब शांति हो जाएगी. सो स्मॉल पीपल, हाउ आई मेड दिस निमोनिक, क्योंकि एक छोटी सी मेरी भी भतीजी है, वो गई को कुई बोलती है, कुई, तो ट्रेन कुई. तो ऐसे आप याद रख सकते हैं. तो मुझे एकदम से, जब मैं निमोनिक बना रही थी, तो मुझे उसकी आवाज आई कि अच्छा, वो गई को कुई बोलती है. सो ट्रेन कुई, ट्रेन गई. नाउ इट इज पीसफुल, शांत, काम, कंपोज्ड, सोबर. सोबर का मतलब मैंने आपको बताया था. ठीक है, नॉट ड्रंक, नॉट ड्रंक, जो पिए हुए नहीं है. और क्या पता पिए हुए हो लेकिन दिखा ना रहा हो. मे बी ही इज ड्रंक बट ही इज नॉट शोइंग दैट ही इज ड्रंक, दैट इज सोबर. सो सोबर इंसान भी क्या करता है? और शराबियों की तरह हल्ला नहीं करता, शांत बैठा रहता है. ओह ओके अरियम, नाइस वन. रंजीत विद ऑप्शन ए, दीपांशु विद ऑप्शन ए, हु इज सेइंग शी इज लुकिंग लाइक यू. ओ, इतनी प्यारी हूं मैं. ओके, थैंक यू राधिका. आशीष विद ऑप्शन ए, बंटी विद ऑप्शन ए, रिम्पा विद ऑप्शन ए, आशु विद ऑप्शन ए, आयुष मिश्रा, राधिका. आई कैन सी मेनी पीपल ऑप्टिंग फॉर ए एंड ए इज एब्सोल्युटली करेक्ट. ओके, फॉर योर राइट, फॉर योर राइट. आपको अपने अधिकार के लिए साफ साफ बोलना पड़ेगा. यू नीड नॉट फील शाई, इट इज योर राइट. ये आपका हक है, अधिकार है. नाउ यू हैव टू फोर्थ राइट, फॉर योर राइट. ओके, अपने अधिकार के लिए फोर्थ राइट, आउटस्पोकन, स्ट्रेट फॉरवर्ड, फ्रैंक, कैंडिड. अरे राधिका, क्यों तुम जले पे नमक छिड़क रही हो? ओके, बंटी विद ऑप्शन डी, आर्या विद ऑप्शन डी, दीपांशु विद ऑप्शन डी, गुलाबशा विद ऑप्शन डी. गुलाबशा कहाँ चली गई थी?
मुझे लग रहा है गुलाब शाह गर्मियों में रूह अफ़ज़ा लाने गई थी। कितना बैड जोक मारा मैंने। ओके राधिका विद ऑप्शन डी, मेनी पीपल आई कैन सी दे आर ऑप्टिंग डी एंड डी इज इनकरेक्ट। यस आंसर इज एक्सपोज्ड। मैम एक्सपोज्ड, बट मैम एक्सपोज्ड इज समथिंग दैट हैज बीन रिवील्ड, उजागर करना, एक्सपोज रिवील। सो मैम हाउ वल्नरेबल इज नियर टू एक्सपोज्ड? एक्सपोज इज ऑल्सो नॉट प्रोटेक्टेड, नॉट प्रोटेक्टेड। इफ यू रिवील समथिंग सो द प्रोटेक्शन दैट वॉज अर्लियर देयर इट इज नो मोर देयर। आपने किसी के चरित्र को एक्सपोज कर दिया कि ये इंसान तो बहुत घटिया है। आपने आके टीवी में बता दिया ये इंसान बहुत करप्शन करता है, आपने उसे एक्सपोज कर दिया, तो जो उसकी आइडेंटिटी प्रोटेक्टेड थी, नाउ दैट आइडेंटिटी इज नॉट प्रोटेक्टेड। सो वल्नरेबल, इजी टू अटैक, इजी टू अटैक। इनसेंसिटिव, इनसेंसिटिव क्या होता है? कैलुअस, कैलुअस अगर आपको याद हो, ठीक है। यू आर मेकिंग रिक्वेस्ट टू समवन, कॉल अस कॉल अस कॉल अस, बट द पर्सन इज नॉट कॉलिंग यू। कैलुअस, आई थिंक स्पेलिंग मैंने गलत लिखी है, शायद ये होता है कैल, शायद ये स्पेलिंग होती है, ठीक है। सो कैलुअस इज इनसेंसिटिव। हाउ कैन यू रिमेंबर वल्नरेबल नेबर? जब भी ये आपको लगता है यार खाली बैठे हैं, किसको तंग करें, ठीक है, या नेबर आपको तंग करने आ जाता है क्योंकि उसके लिए आप नेबर हो, तो नेबर का काम ही क्या है कि चलो कुछ भी चीज नहीं लाए हैं, अपने पड़ोसियों को चिढ़ाते हैं, वो चिढ़ जाएंगे। ओके बिकॉज दे फील, नेबर्स फील दैट देयर नेबर वल्नरेबल, वो जल्दी से चिढ़ जाएंगे। इजी टू अटैक। ऑस्टियर, ओके गुलाब शाह, तो क्लासेस एग्जाम के लिए तो हो रही हैं। राधिका विद ऑप्शन ए, आर्या विद ऑप्शन सी, राधिका विद ऑप्शन ए, बंटी विद ऑप्शन ए, दीपांशु विद ऑप्शन ए, साई विद ऑप्शन सी। ओके राधिका विद ऑप्शन ए, सम पीपल विद ऑप्शन ए एंड सम पीपल विद ऑप्शन डी, सम पीपल विद ऑप्शन सी ऑल्सो। ओके बट द करेक्ट आंसर इज बी। यस आंसर इज बी, निमोनिक। ऑस्ट्रेलिया इन अर्ली टाइम, ओके लाइक व्हेन आई यूज्ड टू वॉच क्रिकेट अलॉट, सो ऑस्ट्रेलिया दैट टाइम फॉर लाइक वी कैन से द टॉप कंट्री इन दैट आईसीसीआई लिस्ट। ओके सो मतलब ऑस्ट्रेलिया वॉज ऑन फर्स्ट रैंक। ओके ऑस्ट्रेलिया वॉज ऑन फर्स्ट रैंक। नाउ सो दैट टाइम ऑस्ट्रेलिया यूज टू बीट इंडिया बैडली, दैट टाइम ऑस्ट्रेलिया यूज टू बीट इंडिया बैडली। सो इंडियन पीपल दे बिकेम हेटफुल टूवर्ड्स ऑस्ट्रेलिया। इंडिया वाले लोग ऑस्ट्रेलिया से चिढ़ने लग गए, ठीक है, और उनको ऑस्ट्रेलिया बहुत ही अनअट्रैक्टिव लगने लग गया, अनअट्रैक्टिव, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया से ही वो कई बार नहीं जीत पाते थे, कई बार वर्ल्ड कप में भी ऑस्ट्रेलिया से रह गए, ठीक है, तो ऑस्ट्रेलिया से ही वो हार जाते थे, तो ऑस्ट्रेलिया उनको अनअट्रैक्टिव लगने लग गया, या ऑस्ट्रेलिया उनको स्ट्रिक्ट लगने लग गया, या ऑस्ट्रेलिया उनको हार्श लगने लग गया। सो ऑस्टियर हैज मेनी मीनिंग, हार्श, स्ट्रिक्ट, अनडेकोरेटेड, अनअट्रैक्टिव, अनएडॉर्न्ड। इंडियन पीपल फीलिंग टूवर्ड्स ऑस्ट्रेलिया समटाइम्स एगो वॉज वेरी बैड वन, ठीक है, नहीं पसंद करते थे। आंसर इज बी। इज इट क्लियर टू एवरी वन? नेक्स्ट, पता है क्वेश्चंस तो बहुत इजी हैं, ऑप्शंस ही आपको लग रहे हैं टफ।
चैत्र छठ पूजा की हार्दिक शुभकामनाएं। थैंक यू बंटी, सेम टू यू। आशु विद ऑप्शन बी, अरिया विद ऑप्शन ए, दीपांशु विद ऑप्शन सी, साई विद ऑप्शन ए, कॉन्स्पिक्यूअस। ओके, सम पीपल विद ऑप्शन ए, सम पीपल विद ऑप्शन सी। रंजीत इज करेक्ट, आंसर इज बी, एविडेंट। ओके, समथिंग दैट यू कैन सी इन पिक्चर, समथिंग दैट यू कैन सी इन पिक्चर, conspicuous, clear, easy to notice, bicker, it is not biker, it is bicker, okay, how can you remember this word, bekar, bicker, bekar, okay, जो छोटी छोटी बातों पे झगड़ा करे वैसा इंसान बेकार लगता है, बेकार है, बिकर है, argue, over trivious, okay, companionship, friendship, इम्प्रीजन कैद कर लेना। ओके रिम्पा, ओके ओके, रंजीत वॉन्ट्स टू स्किप दिस। दीपांशु विद ऑप्शन डी, राधिका विद ऑप्शन सी, बंटी विद ऑप्शन सी, दीपांशु, ओके, एनी अदर पर्सन, आयुष मिश्रा विद ऑप्शन डी, आई थॉट आयुष हैड लेफ्ट, ओके, मेनी पीपल विद ऑप्शन ए, सम पीपल विद ऑप्शन सी, सम पीपल विद ऑप्शन डी, सम डी, सम सी, सम ए, ओके, द करेक्ट आंसर इज साई ऑप्टेड ए, ओके, रिम्पा ऑल्सो ऑप्टेड ए, आंसर इज स्किनी, ओके, विकेड इज बैड, इविल, लशियस, ओके, टेस्टी, डिलिशियस, क्यूरियस, एंथ्यूजियास्टिक टूवर्ड्स लर्निंग, जागरूक, कुछ जानना चाहता है, ठीक है, हाउ कैन यू रिमेंबर, स्क्रू, स्क्रॉ, स्क्रू, ओके, दे आर थिन, स्किनी, स्किनी और थिन, आंसर इज ई, टेंशन, आशु माथुर ऑल्सो ऑप्टेड ए, शगुफ्ता विद ऑप्शन सी, आयुष विद ऑप्शन सी, दीपांशु, साई, हरिनेत, थैंक यू राधिका, थैंक यू सो मच, ओके, आशु विद ऑप्शन सी, साई विद ऑप्शन सी, रिम्पा विद ऑप्शन सी, स्क्रॉनी, ये अभी आया था और किस एग्जाम में आया था बताऊं, ये आया था स्टेनो में, स्टेनो 2020 में, एसएससी वाले स्टेनो में, टेंशन का आंसर बहुत सारे बच्चों ने दिया, स्ट्रेन, and strain is absolutely correct, occlude, occlude means stop, end, okay, how can you remember, muscle strain in physics, I think in physics you must have studied, muscle pe jor padna, pressure padna, theek hai, force lagna, so tension, force, pressure, strain, आंसर इज सी, ऑप्शंस बहुत अच्छे से इंक्लूड किए हैं एसएससी ने, एविएट, क्वेश्चंस बेसिक ही हैं, ऑप्शंस थोड़े से घुमावदार, ओके, अनसीन पैसेज, आयुष आज तो करवाया था मॉर्निंग में, वॉच द क्लास एट 10 AM वी टुक टुडे, आज तो इतना बेहतरीन, एकदम जहर पैसेज करवाया, एकदम जहर, इतना जहर कि बच्चों को सांप सूंघ गया, एक कमेंट नहीं किया बच्चे ने, ओके, राधिका विद ऑप्शन डी, साई विद ऑप्शन ए, ए फॉर आम का मौसम, ओके, एलिविएट, आंसर इज ए,
ओके, ऑल वी ईट, हम सबने खाना खाया, ऑल वी ईट, भरपेट, एकदम बढ़िया तरह से, क्या कहते हैं, पेट भर गया, ऑल वी ईट, नाउ हंगर मिटिगेट, ठीक है, ऑल वी ईट एंड आफ्टर ईटिंग दी हंगर मिटिगेट, कम हो गया, शांत, लेसन, कम करना. आंसर इज ए, अनइनहिबिटेड. सो मेनी टाइम्स वी हैव डिस्कस दिस वर्ड यस्टरडे ऑल्सो इन वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस. कम ऑन एनीबडी, अनइनहिबिटेड, अनइनहिबिटेड. ओह नाइस बंटी, गुलाबशाह, दैट वाज डिफरेंट, दैट वाज अनइनहिबिटेड, इट इज अनइनहिबिटेड. अनइनहिबिटेड इज नेचुरल, नेचुरल, रॉ, अनफिल्टर्ड, अनइनहिबिटेड. इनहिबिट बंद होना, अनइनहिबिट खुला होना, कोई फिल्टर ही नहीं है, ठीक है. एस्टोनिश, अच्छे से तुम, पता नहीं यार, मुझे लगता है डाउट होता है मुझे कि तुम लोग सारी सीरीज देखे भी हो या नहीं. ईमानदारी से बताना कि ग्रामर 180, ग्रामर 180, ईमानदारी से, जिस जिस बच्चे ने पूरा देख लिया ग्रामर 180, जिस जिस बच्चे ने पूरा देख लिया, सिर्फ वही बच्चे फायर इमोजी बना दो. जिस जिस बच्चे ने ग्रामर 180 अच्छी तरह से घोट के पी लिया, वो एक बार फायर इमोजी बना दो. बताओ भाई, तो शगुफ्ता बनाओ यार फायर इमोजी. ओके अर्यम ग्रेट, बंटी ग्रेट, शगुफ्ता ग्रेट, आशीष चौधरी ग्रेट, आशु माथुर ग्रेट, वाह, साई हरिनाथ एक्सीलेंट. ओके आई एम वेरी हैप्पी, शगुफ्ता ग्रेट. ओके डन, तो मैं ये समझूं 6 या 7 बच्चों ने मात्र, ठीक है, बट मैं फिर भी खुश हूं कि 6-7 तो है, ठीक है. ईडियम्स, ए टू जेड प्लस वो सीडीएस वाले ईडियम्स भी, वो अच्छे अच्छे पेपर टाइगर, प्राइम दी पंप, वो किसने कंप्लीट देख लिए, सारे हो गए. होमवर्क टास्क भी चलो हटा दो, अगर आप होमवर्क टास्क भी हटा दो तो जो बाकी हैं वो किसने अच्छे से कर लिए. ओके रंजीत, ओके शेशु ग्रेट, दीपांशु ग्रेट, आशीष, अर्यम गजब, शगुफ्ता, अश्वनी शाह, साई हरिनाथ, बहुत बढ़िया यार, गजब. एक चीज याद आ गई तो सोचा बता देती हूँ. द हिंदू में कई बार आ चुका है शॉर्ट फिश इन दी बैरल, शॉर्ट फिश इन दी बैरल. इस ईडियम को भी याद आया तो सोचा आपके साथ डिस्कस कर लूं, मैं नहीं चाहती कि मेरे स्टूडेंट कहीं भी मार खा जाएं. शॉर्ट फिश, देर इज रिवर, देर इज रिवर, ओके, और देयर इज सी. इफ यू वॉन्ट टू शॉर्ट फिश देयर इन रिवर और इन सी, दैट इज डिफिकल्ट. और वेन यू वॉन्ट टू शॉर्ट फिश इन द बैरल, बैरल इज सिलेंड्रिकल कंटेनर, विच वन इज डिफिकल्ट, विच वन इज डिफिकल्ट, शॉर्ट फिश इन द बैरल और शॉर्ट फिश इन रिवर, विच वन इज डिफिकल्ट. शॉर्ट फिश इन रिवर इज डिफिकल्ट, सो ऑब्वियसली शॉर्ट फिश इन दी बैरल इज इजी, इजी टास्क, ओके, इजीली अचीव्ड. हाँ रिवर वाला तो मुश्किल है, तो ये तो मैंने आपको तरीका बताया, तरीका बताया. क्यों बताया मैम तरीका? क्योंकि कई बार क्या होता है, थोड़ा सा सेंस बेस्ड भी ईडियम्स आ जाते हैं, तो अगर आपको लगे कि भाई
इतने इडियम्स पढ़ने के बावजूद भी टच वुड मैं तो नहीं चाहूंगी कि कोई अलग इडियम आए, मैं तो चाहूंगी जो मैंने बच्चों को इतने पढ़ाए उनमें से आ जाए। फिर भी कोई एक आधा अलग आ गया तो थोड़ा सा सेंस लगाने की कोशिश करना। वैसे जितने हमने किए हैं हद से ज्यादा किए हैं, ठीक है? ओके, सो बहुत बढ़िया। ग्रामर 180 और ये तो डन है बच्चों का, और मुझे लग रहा है सिनोनिम्स भी आज साथ साथ कर रहे होंगे, उम्मीद है मुझे। एस्टोनिश, एश, एस्टोनिश, ठीक है। एश ऐश्वर्या राय, टी यूज टू बी फॉर 90s स्टूडेंट, अर्ली 90s स्टूडेंट, ठीक है। क्रश हुआ करती थी ऐश्वर्या, ऐश्वर्या यूज टू बी क्रश, नेशनल क्रश। नाउ इज नेशनल क्रश ऑफ इंडिया इज दिशा पाटनी, ओके। एंड दैट टाइम ऐश्वर्या राय वॉज द क्रश ऑफ इंडियन सोसाइटी। सो ऐश की खूबसूरती से ऐश ब्यूटी वॉज समथिंग लाइक एस्टोनिशिंग, सरप्राइजिंग। आंसर इज सी। बहुत ही बढ़िया भैया। कमेंट्स अभी भी वही है। अरे वाह, मुझे भी यार, मुझे तो दिशा पाटनी पता नहीं यार, लोगों को बहुत पसंद है दिशा पाटनी। पटानी, पटानी पाटनी क्या है? ओके, रंजीत इज ऑप्शन बी, रिम्पा, शगुफ्ता, आयुष, बंटी, ओके, आर्यम, बीफोर, बुल। ओके, मेनी पीपल आर कमेंटिंग, आंसर इज बी। ऑलरेडी वी हैव डिस्कस दिस, इफ यू रिमेंबर दैट निमोनिक, कम मैन लेट्स डू इट। ओके, सो कम, कम ऑन, कम मैन, लेट्स स्टार्ट, लेट्स इनिशिएट। ओके, कंसिलिएशन, कंसिलिएशन, ओके, टू पीपल वर फाइटिंग और देर वॉज सम डिस्प्यूट गोइंग ऑन फॉर अ लॉन्ग टाइम, एंड नाउ बोथ दी पार्टीज सेटल्ड, सेटल डाउन दैट डिस्प्यूट, ओके, दे हैव अग्रीड टू टॉक टू ईच अदर, कॉन्सिलिएट करना, सुलह। ओके, यू कैन सी एंड ऑफ वॉर और यू कैन सी एंड ऑफ डिस्प्यूट। हॉस्पिटेबल, ढिनचेक पूजा, दिलों का शूटर है मेरे स्कूटर। ओके, हॉस्पिटेबल, कम ऑन। रंजीत विद ऑप्शन ए, बंटी विद ऑप्शन ए, आयुष विद ऑप्शन ए, रिम्पा, अर्यम, बंटी, रुपेंद्र, राधिका। ओके, आई कैन सी मेनी पीपल, आई कैन सी मेनी पीपल ऑप्टिंग फॉर ए एंड ए इज एब्सोल्युटली करेक्ट। एक्सीलेंट, एक्सीलेंट। ओके, एनी पर्सन हु कम्स टू सी यू इन हॉस्पिटल, एनी पर्सन हु कम्स टू सी यू इन हॉस्पिटल, ही मस्ट बी हॉस्पिटेबल, ही मस्ट बी योर फ्रेंड, कॉन्विवियल, कॉन्जीनियल, एमिएबल, एमिकेबल, मिलनसार, ठीक है भाई। आज के टाइम में इतना बुरा टाइम है आजकल, कोई किसी का दुख जानने को तैयारी नहीं है, ठीक है? तो दुखों में कोई साथ नहीं देता, आजकल ऐसा दौर चल रहा है। तो हॉस्पिटल में फिर भी आपको कोई इतना समय निकाल रहा है, आजकल लोगों के पास समय ही नहीं है, पर कोई समय निकाल के आपसे मिलने, टच वुड, मैं तो नहीं चाहती कोई भी बच्चा हॉस्पिटल कभी देखे भी जिंदगी में, ठीक है, पर फिर भी कोई समय निकाल के हॉस्पिटल में किसी से मिलने आए। सो दैट मस्ट बी फ्रेंडली, एमिएबल, एमिकेबल, कॉन्जीनियल, कॉन्विवियल, कॉर्डियल, फ्रेंडली। ओके, वन हु वेलकम्स, असली मीनिंग तो क्या है? मेहमान नवाजी जो अच्छी करे, ठीक है? असली मीनिंग तो इसका होता है जो मेहमान नवाजी अच्छी करे, हु वेलकम गेस्ट। लेकिन दूसरा मतलब भी निकल सकता है, मिलनसार। बैनल इज बोरिंग, एबंडेंट प्रचुर मात्रा में, एक्सेस, एबंडेंट, एक्सेस, असिस्ट। ओ दीपांशु, योर रीजन इज डिफरेंट। ये बेस्टी वेस्टी कुछ नहीं होता है, ये बस लड़कियों की चोचलेबाजी है। बेस्टी कैप्शन डाल देंगी, हर एक महीने बाद इनकी बेस्टी चेंज हो जाती है, ये बस लड़कियों के ड्रामे हैं।
Okay, Radhika with option C, Sai Harinath with option C. Many people I can see opting C, and C is absolutely correct. Assist, assistant, assistant, you know ना? Assistant क्या करता है? आपकी हेल्प करता है, ठीक है? आपकी हेल्प करता है, तो असिस्ट मींस हेल्प. ओके, असिस्टेंट, हेल्पर, फैसिलिटेट, फैसिलिटेट. वी डोंट प्रोनाउंस इट फैसिलिटेट, इट इज फैसिलिटेट. कोई आपको फैसिलिटी मिली, ठीक है, यानी आपको कोई हेल्प मिली, सुविधा मिली, फैसिलिटेट, हेल्प. एंड्यूरेंस, एंड्यूरेंस कंटिन्यूएंस, टू कंटिन्यू समथिंग, और यू कैन से टॉलरेट. स्टेशनरी, बंटी, वेरी फनी. आयुष विद ऑप्शन ए, शेषु विद ऑप्शन ए, रंजीत विद ऑप्शन ए. ओके, फिक्स्ड. राधिका, आयुष, ओके, रिम्पा, शुगुप्ता, यस, आंसर इज ए. ओके, इन कोरोना, ओके, इन कोरोना टाइम, इन पैंडेमिक, ऑल दी स्टेशनरी, ई आर वाई, ओके, दैट सेल्स पेंसिल्स, पेन, शार्पनर. ओके, सो ऑल दी स्टेशनरी वर इन स्टेशनरी मोड, वॉज इन, सॉरी, not word, because stationery is always and always singular. So all the stationery was in stationery mode, ठप पड़ी हुई थी. ओके, एक ही जगह और आके रुक गई, कोई बिक्री नहीं हो रही थी, no selling purchasing was there. ओके, so in corona, in pandemic, stationery got stationery, ARY, that is adjective, that is uncountable noun, uncountable noun, and uncountable noun, they always take singular verb, singular verb. Okay, so answer is A. Next, बाकी सबके मीनिंग मैंने बताए हुए हैं, 401 जो हमने पहले जितने पार्ट्स किए हुए हैं, तो ऑप्शंस ज्यादातर वही हैं. अरे राधिका यार, डिनर का तो नाम ही मत लो, कल आखिरी फास्ट है. शगुफ्ता, आपके कितने फास्ट रह गए? परसों तो मैं बहुत खाऊंगी. ओके, रिम्पा विद ऑप्शन बी, शेषु विद ऑप्शन बी, राधिका विद ऑप्शन बी. आई कैन सी मेनी पीपल, ओके, मेनी पीपल ऑप्टेड बी, आउटकम, कॉन्सिक्वेंसेस, आउटकम, आउटपुट, कंटेमिनेट, प्रदूषित करना, मॉर्टिफाइंग, एम्बेरसिंग, शर्मनाक, ग्रैब. 24-25, ओके, दीपांशु, साई, रिम्पा, रंजीत, आई कैन सी मेनी पीपल ऑप्टिंग फॉर डी, राधिका, रिम्पा, दीपांशु, आशु, साई. ओके, सीज, दैट इज एब्सोल्युटली करेक्ट. वी यूजुअली से हे, ग्रैब द अपॉर्चुनिटी, टेक द अपॉर्चुनिटी, सीज द अपॉर्चुनिटी. सो आंसर इज डी, अग्नि, चिंता. ओके, एंशियस, गाउकी, गाउकी, ऑकवर्ड, ऑमिनस. सेकेंड लास्ट क्वेश्चन, यस यस, बंटी, खाने का टाइम बचता है. हाँ शगुप्ता, ये तो है. बंटी विद ऑप्शन बी, रिम्पा विद ऑप्शन बी, राधिका विद ऑप्शन बी, रुपिंदर, अरियम, आशु माथुर, दीपांशु. ओके, आई कैन सी मेनी पीपल ऑप्टिंग फॉर बी, एंड बी इज एब्सोल्युटली करेक्ट. दिस क्वेश्चन ऑल्सो वी हैव डिस्कस्ड अर्लियर. आपको कि मैम रिपीट कर रहे हो आप, मैं रिपीट नहीं कर रही. 401 में बार बार रिपीट हो रहे हैं, वो आ रहे हैं. हम तो 401 कर रहे हैं जो 2021 और 20 से 21 में आए, 20 से 21 में, अब वो रिपीट हो रहे हैं, तो हमारे क्वेश्चन भी रिपीट हो रहे हैं. ठीक है, हाउ कैन यू रिमेंबर? समटाइम्स फॉरनर्स, यूजुअली वी पीपल तो फुली से दिस, ओ माई गॉड. ओके, बट दे से ओ माई माई, दैट्स इट. ओके, दे डोंट कंप्लीटली से ओ माई गॉड, नो, दे से ए माई, नो,
It is threatening. It is harmful. Answer is B. So, oh my, no, it is threatening. Answer is B. Okay, repeat, stress, pleasing. These are easy words. Last, that. Seshu with option D, Shivani with option A, Sai with option D, Rimpa, Ashu Madhur with option D, Radhika with option D, Ranjit with option D, Rupinder Sandhu with option D, okay, Sai with option D, Dipanshu D, okay. Canal is absolutely correct. Duct in science, yes, in science you must have studied that tube, that body tube, okay, through which any liquid or gas passes. Okay, I have some other mnemonic to remember. Dakar. Okay, तो जब आप dakar लेते हैं तो ऐसा लगता है कुछ निकल गया, ठीक है, जो फंसा हुआ था. Then only you take burp. Dakar आप तभी लेते duck. So ऐसा लगता है कुछ जो फंसा हुआ था ट्यूब में वो निकल गया. So canal, tube can be the synonym. Opulent, rich, grandiose, impressive, magnificent, mighty, powerful. Okay, wait. One more thing. One is ominous, which is threatening, and one is onerous, which is burdensome, which is burdensome. Okay, both are different. Onerous, ominous. People get confused here. So please do remember, onerous and ominous. That's the end of the session. I hope you people have enjoyed it. I've enjoyed very much. One important announcement. Yes, tomorrow at 10 a.m., you people have a very strict kind of mock test. Yes. I have named two mock tests, tomorrow and day after tomorrow, finale mock tests. ठीक है? ऐसा नहीं है कि उसके बाद mock test नहीं होंगे, क्योंकि बच्चों का 11 तारीख के बाद भी तो पेपर है. किसी का 12 को है, 18 को है, 21 को है. बहुत सारे बच्चों के अलग अलग तीन पेपर हैं, ठीक है. एक बार वैसे मुझे कुछ बच्चों ने तो बता दिया है, लेकिन कुछ बच्चों ने अभी तक भी नहीं बताया कि कौन सी तारीख को उनका पेपर है. तो बता देना सबके सब. बहुत सारे बच्चों ने बता दिया है, बहुत सारे बच्चों के मैंने कमेंट्स पढ़ लिए, लेकिन फिर भी जिसने नहीं बताया प्लीज डू कॉमेंट. मुझे भी तो बताओ आपका पेपर कब है. तो कल बहुत स्ट्रिक्ट पैटर्न पे होगा, ठीक है. 12 मिनट मैं आपको कल दूंगी मॉक टेस्ट लगाने के लिए, जिसमें बीच में बिल्कुल आंसर नहीं दिखाए जाएंगे. तो आप कल टाइम से ज्वाइन होना, फिर मैं बताती हूँ कैसे हम मॉक टेस्ट लगाएंगे, ठीक है. मेक श्योर यू सिट विद पेन एंड पेपर. दैट्स इट. टुमारो एट 10 एएम मेक श्योर एवरीबडी सिट विद पेन एंड पेपर. दैट्स इट. ओके, सो यस, यू कैन सब्सक्राइब टू आवर चैनल. मेक श्योर यू हिट द बेल आइकन. एंड फॉर ऑल द पीडीएफ्स ज्वाइन दिस. लिंक इज गिवन इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स ऑल्सो. थैंक यू एवरीवन. थैंक यू सो मच. ओके, ठीक है शिवानी, थैंक यू. पेपर कहीं कोई देख ना ले. ओके, चलिए कल मिलते हैं. टिल देन टेक केयर ऑफ योरसेल्फ. नमस्ते, जय हिंद, स्टे ब्लेस्ड, कीप लर्निंग, कीप इम्प्रूविंग, एंड यस, कीप ग्रोइंग.